हेलो। हेलो, कौन? कैसी हो तुम? कहाँ हो तुम? जब से होश आया है सबसे पूछ रही हूँ लेकिन कोई बताता ही नहीं। सभी यही कहते हैं कि तुम आ जाओगे। ऐसे वक्त में तुम्हें मेरे साथ होना चाहिए। आकर देखो तो सही कि पूजा के चेहरे पर तुम्हारी दी हुई जिंदगी का रंग कैसा लगता है। बहुत जल्दी आऊंगा। मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार